हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नेचर ब्यूटी इन हरियाणा में आपका स्वागत है। तो हम सुबह सुबह खड़े हो चुके हैं और आज मेरा मन करा कि चलो आज व्लॉग बनाते हैं। बस आज क्योंकि मन इसलिए बन गया क्योंकि आज ठंड बहुत ज़्यादा हो रखी है, मौसम भी ख़राब हो रखा है। देखो बारिश हो रखी है, तो आज मौसम भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा है। तो आज बस कुछ काम करने का मन नहीं लग रहा क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, हाथ वाथ सब काँप रहे हैं। तो इसलिए मैंने सोचा चलो व्लॉग ही बना लेते हैं। चलो तो दिखाते हैं आपको कि हम आज क्या क्या करने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक ज़रूर। और मेरे चैनल पे जो नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे कमेंट करें कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। और प्लीज़ न्यू चैनल है, अपने फ्रेंड से अपने यारे प्यारे से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कराएं, जिससे मेरे को थोड़ी सी प्रोत्साहन मिले, मैं और ज़्यादा वीडियो बनाऊं आपके लिए, अच्छी वीडियो। तो बस यही रिक्वेस्ट है आपसे कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कराएं, हेल्प करें मेरी। तो चलो देखते हैं अंदर क्या हो रहा है। अंदर कमरे में क्या कर रहे हैं, मम्मी पापा अंदर है। ये मम्मी क्या खा रही है? अनार अनार खाते हुए। ये टीवी चल रहा हमारा। ये पापा देखते हुए, देख लो। सब व्लॉग में डालूँ, सब सारे व्लॉग में डालूँ, यूट्यूब पे डाल दूँ तो ये टीवी चलते हुए। अरे बाबा अभी तक देखो क्या 1 बज गए, टाइम हो रहा है 10 बज गए, अभी तक देखो कूद टाइम बढ़ रहे हैं। देखो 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 अभी तक कूद रहे हैं, देखो कैसे। ये मम्मी अनार खाते हुए। हाय मम्मी, हाय। चलो बाहर ही चलते हैं। देखो कैसा मौसम हो रखा है, देखो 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 आसमान पूरा कैसा हो रखा है। चलो आपको छत के ऊपर लेके चलता हूँ। तो लोग गाइस हम ऊपर आ गए छत के ऊपर। तो देखो कैसा मौसम हो रखा है। तो हम अब आज डालते हैं और सीखेंगे क्योंकि ज़्यादा ही सर्दी हो रखी है कुछ। लो तो हमारी आवाज़ जल चुकी है बिल्कुल। ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो रखा है बिल्कुल। अभी तक मौसम साफ नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। सर्दी तो सर्दी, बारिश भी हो रही है, देखो साथ ही कैसा कैसा मौसम है, आप देख सकते हैं। चल चुकी है हमारी आज बिल्कुल।
बस मेरा तो मन कर रहा है कि चूल्हे के पास ही बैठा रहूँ, ना कोई काम करूँ ना कोई दाम करूँ, बस यही बैठा रहूँ, सीखता रहूँ सीखता रहूँ सीखता रहूँ। क्योंकि यार सर्दी इतनी ज़्यादा हो रखी है, कुछ करने को मन ही नहीं करता। अभी मम्मी को डॉक्टर के लेके गया था, क्योंकि मम्मी की तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, तो मैं कहा चलो डॉक्टर के पास चलते हैं। और डॉक्टर के हो गए हैं तो बस वहाँ तक ही जाने में बस सर्दी चढ़ गई ज़्यादा, क्योंकि बाइक पे ज़्यादा सर्दी लगती है। सर्दी